नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक रेनेटस के शानदार रिजल्ट के साथ पहुंचा हूं गांव मिर्जपुर में। आज जानेंगे रेनेटस लेने से सर को क्या क्या आराम हुआ और उनको क्या क्या दिक्कतें थी। सबसे पहले नमस्कार सर आपको। नमस्कार जी। तो शुभ नाम क्या है सर आपका? उमेद सिंह है जी। उमेद सिंह जी। गांव कौन सा है सर? गांव मिर्जपुर है जी। तहसील कौन सी लगती है सर? जालबखेड़ी लगती है जी। हिसार में सर? हिसार में सर। ठीक है सर। तो उमेद सिंह जी, आपको क्या दिक्कत थी सर? मेरा सांस की प्रॉब्लम ज़्यादा है। सांस की प्रॉब्लम कितने साल से थी उमेद सिंह जी? मेरा लगभग जी 10-11 साल से। 10-11 साल से। तो आपने कहाँ कहाँ से दवाई ली इसके लिए? मैंने जी सरकारी मेडिकल रोहतक तक लिया जी। ठीक है सर, ठीक है। जीन से भी लिया जी। ठीक है जी। प्राइवेट मिड्डा का तक ली जी मैंने। ठीक है सर। 3-4 महीने तक दी। खाई इतना आराम रहा, फिर बाकी आराम नहीं हुआ सर? नहीं जी। तो उमेद सिंह जी, अभी रेनेटस आप कितने महीने से खा रहे हैं? मैं जी लगभग 2.5-3 महीना खा रहे हैं। अच्छा। ये रेनेटस दोस्तों पिछले 2.5 महीने से यूज़ कर रहे हैं। तो उमेद सिंह जी, हम जानना चाहेंगे आपसे, इसको खाने से आपको कितना आराम हुआ? इसको खाने से जी मेरा है नहीं लगभग 60-65% आराम आया जी। तो लगभग आप काम कर लेते हैं जो? हाँ जी, काम कर लियो मैं लगभग। घर का कर लियो, थोड़ा बहुत नरेगा में भी जाया हूँ। अच्छा, नरेगा में भी चले जाते हो? ऑटो भी वैल्यू ऑटो भी चला लेते हो सर? चला लियो। ठीक है, ठीक है। तो पब्लिक को क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे कि रेनेटस लेना चाहिए जिनको सांस की दिक्कत है? पब्लिक को यह कहूँगा जी, जिसका इस चीज़ की बीमारी है वो मतलब ले जी तन मन धन पे। ठीक है। मतलब विश्वास करके ले ले, आराम हो जाएगा। देसी दवाई तो घटेगा आराम। तो ये कहानी थी दोस्तों उमेद सिंह जी की, जो गांव मिर्जपुर से निवासी है। इन्होंने रेनेटस 2.5 महीने लिया। 2.5 महीने में इनको 60 से 70% आराम है। अभी हमने इनको सजेस्ट किया है कि ये कंटिन्यू रखें रेनेटस, जिससे इसको आने वाले टाइम में 100% आराम हो सके। और मैं उस शख्स का भी थैंक्स करना चाहूँगा, मास्टर चांदीराम जी का, जिन्होंने इनको रेनेटस दिया। रॉकिंग रेनेटस।